है, काफी कंफ्यूजन रहता है इन सारे सवालों को लेकर। तो चलिए आज इन सारे सवालों का जवाब देते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि ओटीजी और माइक्रोवेव के बीच में क्या डिफरेंस है। ओटीजी का फुल फॉर्म है ओवन टोस्टर ग्रिल। बेसिकली ओटीजी में आप बेकिंग कर सकते हैं, टोस्टिंग कर सकते हैं, ग्रिलिंग कर सकते हैं और बारबेक्यू वाली जो रेसिपीज होती है वो भी बना सकते हैं। केक्स, कुकीज, पिज्जाज, ब्रेड्स, आप सभी कुछ आसानी से ओटीजी में बना सकते हैं। अब अगर